رسول خوشنودی امام حسین علیہ السلام بر دیگر باوز بلند سلام برای تاجیل ظهور امام زمان علیہ السلام بر دیگر باوز بلند سلام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین الصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني الذي تهاني سيد البهي والسراج المزي والكوكب الكلي بارئ الخلائق السكينة المدفونة بأرض المدينة وبالرسول محمد بارئ الله عز وجل الصلاة اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى عترته الطيبين الطاهرين المعصومين وعلى أصحابه الذين شعروا بالدين أما بعد فقط قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم زينوا مزارعكم بذكر علي بن ابي طالب عليه السلام اس حسین عظیم ماحول میں جس جس شخص کو امام حسین علیہ السلام کا احسان یاد ہے وہ صلوات بلند آواز سے پڑھا اللهم صل على محمد وآل محمد انسانیت کے تقاضے پورا کرنے والوں کو ناگہانی آفات کلیات مصیبتوں مشکلات یہاں احساس سے اجازت ہے تھوڑی دیر پر ملا بس دو جملے کربلا کی فضیلت کے حوالے سے اس میں سے ذکر مسائل پہلا جملہ آپ کی خوبصورت سبقوں کے حوالے سامعین گرامی جہاں دنیا داروں کے ساتھ سجدہ کریں اسے کعبہ کہتے ہیں سبحان اللہ واہ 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 سبحان اللہ وقت کم ہے لیکن اسی کے دوران کی نوکری کرنی ہے گزارش کی ہے کہ جہاں دنیا داروں کے سر سجدہ کریں اسے کعبہ کہتے ہیں اور جہاں زوالوں کے دل سجدہ کریں اسے کربلا سبحان اللہ واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ یقین جانیے 14-15 منٹ کا وقت ہے جس میں نوکری کرنی ہے لیکن میں ذل بھائی کے اسی مصرع پہ ابھی تک رکا ہوں جہاں نہ قافلہ پہنچا وہاں غبار ہے اور کس خوبصورت انداز سے انہوں نے ادا کیا آسمان سے زیادہ وسعت والا جملہ لکھا ہے اپنی کتاب میں علامہ عبد حسین نیشاپوری نے میں سمجھتا ہوں ہر دھڑکتے دل کے لیے جو ایک بات آپ حیات کسی نے ہوا فرماتے ہیں زمانہ یاد رکھے خدا جانے یہ اتفاق ہے یا معجزہ کہ جتنا فاصلہ مکہ صفا و مروہ کے درمیان ہے ٹھیک اتنا فاصلہ کربلا روضہ حسین سبحان اللہ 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 پیچھے والے پیچھے نہ رہے پیچھے والے اسی کاروان میں شامل ہوں تو مل کر اپنی اپنی پریشانی کو کم کرتے اپنی موجودگی کا احساس دلاتے ہیں ارباب اعزا فاصلے ہیں دو ایک مکہ والا ایک کربلا والا ایک ہے صفا و مروہ اور ایک ہے یہ مابین حرمین جو آپ نے دیکھنا ہے یہ دیکھ رہا یہ دونوں فاصلے ایک ہیں میرا قد چھوٹا ہے میں جملہ اپنے قد سے بہت بڑا با خدا بہت بڑا آپ کے حوالے کروں جہاں یاد آئے گا وہاں میرے حق میں دعا کریں گے سامعین گرامی علامہ عبد حسین نیشاپوری ضلع بھائی فرماتے ہیں کہ یاد رکھے زمانہ یہ جو دو فاصلے ایک ہوئے ہیں اسے اتفاق سمجھ کر اگنور نہ کرنا یہ فاصلے اتفاق تب ہوتے جب قبریں کسی عام بندے نے بنائی ہوں اللہ پورا سنیے گا فرمایا قبریں بنائی ہیں حجت خدا سید سجاد نے اور دونوں بھائیوں کی درمیان صفا و مروہ جتنا فاصلہ رکھ کر قیامت تک کی نسلوں کو امام سجاد نے یہی تو بتایا
कि जमाना याद रखे, जहां इस्लाम का हज होता हो उसे काबा कहते हैं और जहां इश्क का हज होता हो उसे करबला कहते हैं। उसे काबा कहते हैं और जहां आशिकीन का हज होता है। वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हाय हाय वाह वाह। सामीने ग्रामी आप लम्हे के लिए सभी इसी मुआशरे के लोग बैठे हैं, हर कोई तगयुरात जमाना को देखता है, उन्हें महसूस करता है, बल्कि उसके बीच में से गुजरता है। इब्राहिम साहब इधर देखिएगा, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ छोटी सी आप लोगों को, खुदा मुझे देखिएगा बात जाहिर होने पर। इतना सा टेबल होना आपके घर में, और आपके घर इतना सा टेबल, मेहमान आ जाए इतना सा टेबल इस महंगाई के जमाने में ना, मेहमान के लिए खानों से भरने में मसाला होता है। वाह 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 वाह। आपने अल्लाह की पूरी कायनात को ऐसा करीम देखा जिसके दरवाजे पे नहीं उसके रास्ते में जो सोचे अभी तक कदम पे मिल जाए। वाह अल्लाह वाह अल्लाह वाह अल्लाह वाह अल्लाह वाह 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 अल्लाह वाह अल्लाह। बेशक एक शख्स ऐसा नहीं है 80-85 किलोमीटर के सफर में एक शख्स ऐसा नहीं है जो करबला आके कहे कि मैं पैदल चल के आया हूँ और मैं भूखा हूं। कोई एक शख्स इज्जत हुसैन अलैहिस्सलाम की कसम है, कोई कहता है 2 करोड़ लोग हैं, कुछ कहते हैं 4 करोड़ हैं, कुछ कहते हैं 8 करोड़। सामीन करामी इज्जत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कसम उठा रही, बल्कि जुमला कह रहा हूं इसकी बात को रोक कर, पहले ये जुमला कहता हूं फिर अगली बात करता हूं। दुनिया वाले दुनिया तो इसमें तो कराची के ढेर सारे मोमिनीन बैठे हैं, अहले ज़ुबान लोग बैठे हैं, ये बात यहाँ करने का लुत्फ भी ज़्यादा है। दुनिया वाले दुनिया वालों से मायूस होकर ये जरूर कहते हैं कि उसने क्या करना था, उसने खाक किया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। उर्दू की मिसाल वाकया दूंगा या मिसाल लंबी करूंगा वक्त चला जाएगा, जल्दी बात करो, उसने खाक किया। आप किसी बड़े शख्स के दरवाजे पे जाते हैं और वो आपका काम नहीं करता और पीछे आप वापस आए तो मैं पूछूं कि आप फलां के पास गए थे उसने आपका काम किया या ना किया, तो आप दुख में इतना तो कहेंगे ना कि उसने खाक दिया, उसने खाक दिया। मेरे सर पे कुरान रखिए, अल्लाह की इस पूरी कायनात में अकेला करीम है हुसैन जो अपने दर पर आए हों तो खाक भी दे उसे। अल्लाह वाह भाई वाह। बगैर तुम न तो आला हूं पे ही मिस्कीन व यतीम व असीरा। मौला अली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरवाजा तो वो है जहां जन्नत के फरिश्ते कभी मिस्कीन बन के, कभी यतीम बन के, कभी असीर बन के उतरते थे और उतर के रोटियां मांगते थे। तमाम मकातिब इस्लामी ने इस बात को दर्ज किया है अपनी अपनी किताबों में कि मौला अली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पे जन्नत के फरिश्ते मिस्कीन असीर और यतीम बन के उतरते थे। पहले दिन 5 रोटियां लेकर गए वक्त इफ्तार, दूसरे दिन 5 रोटियां, तीसरे दिन 5 रोटियां। सामीने करामी की जितनी आवाम इस वक्त करबला में है, मैं एक छोटी सी मिसाल दे रहा हूँ, मुझे आपके चेहरों की लहर बताएगी कि मेरी बात को असर किया कि ना किया। साइंस खुदा की कसम सर पकड़ के बैठ गई है, समझ नहीं आ रहा ये करबला 25 लाख बंदे की जगह थी या 4 करोड़ आया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वाह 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 वाह। ये रिस्क तकसीम कैसे हुआ? बस 1400 साल पहले यहाँ नीचे से ऊपर कुछ खाने गए थे, वो ऊपर वाले कर्जा होता है। इंसानी मिजाज से बाहर का है, बाहर का है। वाह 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 वाह। करबला खालिक का मौजजा है, बंदों के मिटाने से मिटती तो कब की मिट चुकी होती। यही पे तमाम करके अपने मसाइब की तरफ आ रहा हूँ। इज्जत हुसैन की कसम करबला जाना, करबला आना बहुत मुश्किल है। जो पीछे है ना, जो पिछले साल आए थे और इस साल नहीं आ सके, जरा फोन करके पूछिए उनके दिल का हाल। मुश्किल तरीन काम है बा खुदा, मुश्किल काम है करबला आना, लेकिन गुर्बत इमाम हुसैन की कसम करबला आना इतना मुश्किल नहीं जितना करबला को छोड़ना। आप सभी आए हैं, मैं आपको मिस
साल के मैं आप सबको मिसाल दे, आप सब ने इस चीज को देखना मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिजार शाह पे पहुंचे तो सर उठा के कहा खुदा की शान कहां से जले पाता है। सामीन गरमी अंदर कटता है, जिस वक्त काफिला सालार ऐलान करता है ज़ायरीन आज हमारी करबला में आखिरी बार, मैं आपको बता रहा हूँ जिस वक्त आपको पता चलेगा ना कि आप लोगों की करबला में आखिरी रात है, उस वक्त आपके दिल का आलम जानते हैं क्या होगा, आप सब कुछ छोड़ के भागेंगे इमाम हुसैन के हरम, आप तमाम रात बैन-उल-हरमैन में गुजारेंगे, आप गुंबद इमाम हुसैन को देखेंगे, आप गुंबद अबुल फजल अब्बास को देखेंगे, आप बा खुदा तमाम रात आप कैसे गुजारेंगे, कितनी जल्दी गुजरेगी मैं भी नहीं जानता। फजर की नमाज के बाद आप रोजा अबुल फजल अब्बास में जाएंगे और जाली में हाथ डाल के कहेंगे मौला मैं आखिरी सलाम को, मौला आपको गुर्बत का वास्ता मुझे दोबारा जरूर बुलाएंगे, जानना नहीं चाहता, आप सलाम करके निकलेंगे अपने अपने होटल की तरफ, बस तैयार है सामान रखना है, देर ना हो जाए, जारी मेरी वजह से इंतजार न करें। मैं आप लोगों को ये पहले बता रहा हूँ, आप लोग हरम से होटल को जाएंगे, आप लोग चलेंगे आगे, आप लोग पीछे देखेंगे, फिर पता नहीं जिंदगी वफा करे ना करे, मैं हरम को एक नजर देख लूं, एक बार देख लूं, हुजूर जुमला वसूल कीजिए, बहुत टूट रहे हैं, एक नजर रोजा हुसैन को देख लूं, मेरे भाई को समझ नहीं आती जिस ज़वार ने इमाम हुसैन को देखा नहीं उसके लिए रोजा इतना मुश्किल है, किस्मत उस बहन की जो उस बहन का बदन नसीब जो बेकफन लाश धूप में छोड़ के ओए होए की तड़प है, लेकिन हम क्या जाने, मौला की तड़प कोई उस बेटी से पूछे तो शाम गई और लौट कर ना आई, मैं आपको 11 मुहर्रम के हवाले से दो मिसरे सुनाता हूं, दो मिसरे खुदा की कसम शबे अरबईन है, ये दो मिसरे तमाम रात के गिरिए के उस बहन का दिल बेकफन लाश भाई की छोड़ के जो शाम चली, दस्तूर जमाना है मुंतजर भाई, कोई घर ऐसा नहीं जिस घर को मौत ने नहीं रुलाया, कोई घर ऐसा नहीं जिस घर से जनाजे नहीं उठे, क्या होता है जरा सर उठाइएगा मुझे देखिएगा, ये जो बहने हैं ना अल्लाह करे भाइयों के मान सलामत रहे, बहने जनाजों की रौनक होती है, वो जनाजा सजता नहीं है जिसपे बेटी या बहन ना हो, लेकिन दस्तूर जमाना क्या है, वारिसान बैठे रहते हैं, बहने बैठी, मैंने बहने बेहोश होती देखी है, भाइयों के जनाजे उठने नहीं देती, और किस्सा मुख्तसर बहने बैठी रहती है जनाजे उठ जाते हैं, अजीब गुरबत थी 11 मुहर्रम जनाजे पड़े रहे बहने पैर हो, मेरे बस में होता मैं ना पढ़ता बा खुदा, मैं वो जो एक मिसरा जिसे भाई ने पढ़ा मैं उस पे पढ़ूंगी, बहने कैद हो गई, दो मिसरे सुनिए, दो मिसरे पढ़े आराम से बड़ी तसल्ली से, ऐसा जाहिर हुसैन मैं मिन्नत करूंगा एक बार हर बंदा इस मिसरे पे हाय करेगा, इस मिसरे के इस्तकबाल में हाय करेगा, हाथों में कड़ियां, एक बार शाम जाने वाले रास्ते को देखा, फिर एक बार अपने भाइयों की लाशों को देखा, फिर जमीन मेरी बीबी ने एक बात की, एक बार उस रास्ते को देखा जो शाम को जा रहा था, फिर एक बार अपने भाइयों की लाशों के जाने मुड़ के देखा, फिर ये दो मिसरे सुनिए, फरमाती हैं कब से पुकारती हूँ, कब से पुकारती हूँ, कब से बुला रही हूँ, जागो अली के बेटे मैं शाम जा रहा हूँ, हाय
कसम जिस जमीन पे आप बैठे हैं आप इस जमीन का असर देख रहे हैं। आप लोग अपने मामला के दिल से वाकिफ हैं इस वक्त दिल के हालात क्या चल रहे हैं। ये असर है इस जमीन का, करबला मजार के नहीं है, जनाब अली के ऊपर के सीने का खून शामिल है उसके अंदर। लेकिन शाम शाम है, इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम शाम शाम कह के रहे हैं, इजाजत दें तो पढ़ दूं जुमला। शाम दो औलादें थी ना इमाम हुसैन की जो करबला से बची, एक सैयद सज्जाद जुमला कहूं, और एक चार साल की वो बेटी जिसकी जिंदगी के दिन कम और तमाचे ज्यादा। हौसला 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 पीछे वाले अहबाब हर कोई मेरी माँ पहले, मैं चाहता हूँ हराम का वजू हो जाए। जिस बेटी के चेहरे पे बाबा के गुस्से कम और जख्म ज्यादा। चले जुमला वसूल कीजिए, वसूल कीजिए जुमला, और जहां याद आए वहां दुआ कीजिएगा। 36 साल इमाम सज्जाद रोए किस बात पे? मुंजर ने सवाल किया, मौला रोते क्यों है? फरमाते रोता इसलिए जब भी कोई तमाचा मारता था शिकार नहीं करती थी, जंजीर हिला के कहती थी पूरा घर जल जाएंगे। और सज्जाद नबी जी मदीने कब जाएंगे भैया? एक सवाल था बेटी का, औलाद दो बच्चे, एक सवाल है बेटे का। अब बात है बिलखुसूस उन अहबाब से जिनके सीने में जवान जो मेरे सामने बैठे हैं। बहन के सवाल सुनते थे, इमाम वक्त थे, और जब बहन के सवाल का जवाब नहीं होता था फकत इतना कहते थे, पुत्री अम्मा अब दुआ मांगे सज्जाद को मौत। कितने बड़े गरीब को हुसैन कहते हैं। आप औलादों के दुख देखें, जो मौत मांगता था किस्मत उसे घर लेकर आ गई, और जो जीना चाहती थी वो शान में। एक जुमला अरबईन के हवाले से इमाम सज्जाद का एक दुख, फकत एक, जो जीना चाहती थी कोई शाम में मर। 80-85 किलोमीटर सफर है ना, सभी आप लोगों ने मशी की है जितनी कर सके, और जो मुकम्मल नहीं कर सके उनकी मजबूरी क्या थी, वो बेचारे चल नहीं सके। ओए होए ओए होए होए, हम लाखों कदम ऐसी लाखों मशी भी हम चले ना, हक अदा नहीं उस एक कदम की कीमत नहीं बनती। तो जनाबे जनाबे आलिया ने करवाना सुना, आप यकीन कीजिए मैं आ जाऊंगा आज दोपहर में, मैं करबला पहुंचूं, मेरे पांव के तलवों का आलम यह था, मैं अपने पांव पे खड़ा, मैं भी अपने तकलीफ पे खड़ा हूं, मैं खड़ा नहीं हो पा रहा। सफर कितना था कि गिन के 4 से 5 दिन, मैं 4 से खुदा की कसम मैं दिन भर कितनी देर से एक जुमले पे रोता रहूं मुझे भी याद नहीं पड़ता। मैं 5 दिन चलूं मेरे पांव का आलम यह मुझसे खड़ा नहीं होया जा रहा। 1600 मील का मुसाफिर करबला की सरहद पे पहुंचे इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम। 20 सफर के दिन जनाब जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी का एक तफसील सुना दिया, कब्र हुसैन के पहले
मुझा मेरे पहले जवार अभी बीबियां मेहमानों से नहीं उतरी थी कहते आजाद हुई ना तो इमाम सज्जाद ने फरमाया था कि हम रास्ते दो मदीने को जाते हैं एक सीधा शाम जाता है दूसरा करबला से होके जाता है दुनिया सवाल करती है अरे भाई पे इतना रश क्यों है ये जो माए बहने ये मजलूम का चेहरा की माए बहने दुनिया की किस किस बहन की जो साल के बाद भाई का चेहरा निकल आया अभी बीबियां भी नहीं मेहमानों से उतरी कितनी बहन की है इमाम सज्जाद ने अपने बाबा हुसैन की कब्र पे तीसरे बहन पे मेंबर अपने मोहतरम तरीन भाई के हवाले दुआओं से नवाजगी रहा इमाम जमान आपको हमेशा अपनी जुबान में रखे आते रहिए करबला अपने बच्चों को लाते रहिए खुदा आप लोगों को औलाद की खुशी नसीब फरमाए करबला की उलमाओं का सदका जिन्होंने बेटे कुर्बान किए और पहला बहन किया तीनों बहन है करबला की जमीन में जल्द आया अभी बीबियां से नहीं उतरी थी आए बापा हुसैन की कब्र की 35 कोई सुबह ऐसी ना हो जो हाय न करे पहला बहन किया बाबा हुसैन बाबा महसूस न कीजिएगा बाबा खुंद खंजर से गला कटवाना बड़ा आसान है